નમસ્કાર દર્શક મિત્રો અવર રાઇટ્સ ન્યૂઝમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે બીએપીએસ બાલ બાલિકાઓએ સુરસાગરમાં રેલાવ્યો સંસ્કૃતિના સુર સાગર ભગવાન સ્વામિનારાયણના છઠ્ઠા આધ્યાત્મિક અનુગામી પરમ પૂજ્ય મહંત સ્વામી મહારાજની બાણુમી જન્મ જયંતિ આગામી બે ફેબ્રુઆરીએ વડોદરામાં ભવ્યતા અને દિવ્યતા સાથે ઉજવવાની છે આ અનુસંધાને રવિવારની સંધ્યાએ બીએપીએ સંસ્થા દ્વારા સૂરસાગર તળાવ ખાતે આયોજિત વિશિષ્ટ વૈદિક કાર્યક્રમ એ વડોદરા શહેરને ઐતિહાસિક ક્ષણોની સાક્ષી બનાવી દીધું માત્ર થી ચૌદ વર્ષની વય ધરાવતા છસો બાવન બાળકો અને છસો ચાલીસ બાલિકાઓ એમ કુલ બારસોને બાણું બાળ વિદ્વાનોએ

हम सभी जानते हैं कि भगवान श्री स्वामीनारायण के छठे आध्यात्मिक अनुगामी और वर्तमान समय में बी ए संस्था के अध्यक्ष ऐसे प्रगट ब्रह्मस्वरूप स्वामी महाराज उनका बयानवा जन्म जयंती महोत्सव करीबन एक महीने के पश्चात दूसरी फेब्रुआरी को वडोदरा के अंदर बड़े पैमाने पर संपन्न होने वाला है और इसीलिए उनके पवित्र जीवन का साधुता संपन्न व्यक्तित्व का उद्घोष समग्र वडोदरा शहर में हो और उनके विश्व शांति का संदेश सभी वडोदरा शहर वासियों के अंदर प्रसारित हो इसलिए यहाँ पर दो सौ बानवे महाविश यहाँ पर विश्व शांति महायाग संपन्न हो रहा है मोहन महाराज ने बड़ी उम्र में ही उन्होंने सत्संग दीक्षा ग्रंथ की रचना की जिसके अंदर 315 जितने संस्कृत श्लोक समाविष्ट हैं। समग्र मानव जात के लिए हितकारी यह ग्रंथ उसका मुखपाठ बड़ौदा के करीबन 1500 जितने बाल बालकों ने किया है ये बाल बालिकाओं की उम्र है 6 साल से लेकर 14 साल तक उनमें से करीबन एक हजार यहाँ पर बाल बालिका उपस्थित है और दो जितना कुंडिया वहाँ या यहाँ पर यज्ञ संपन्न होने वाला है एक साथ जब ये वैदिक मंत्रोच्चार होगा तब हमें प्राचीन भारत की गुरुकुल उसकी यहाँ पर स्मृति होगी ऐसा दिव्य वातावरण यहाँ पर खड़ा होगा इसका लाभ प्राप्त करने के लिए आज बड़े बड़े केंद्रीय मंत्री भी और राज्य कक्षा के मंत्री भी और कॉर्पोरेटर श्री बहुत बड़े पैमाने पर कई सदस्य महानुभाव यहाँ पर उपस्थित भी हैं और अंत में शिव तांडव स्त्रोत्र शिव जी की आरती और स्वामी नारायण आरती इससे बड़ा सा दिव्य वातावरण यहाँ पर खड़ा होगा आप सभी को विनती है कि के स्वामी महाराज के बयानवे जन्म जयंती महोत्सव में अवश्य लाभ लेने के लिए हम पधारें जय स्वामी नारायण।